सुबह हो गई, हम दोनों भाइयों की शादी की बात चालू है। അവളെ തെറിച്ചുണ്ട് കഴിക്കപ്പെടാം അവളുടെ നല്ല അടി കുതുകില നല്ല അടി വെട്ടിയോ ഞാനെന്നോട് അവിടെ ഉണ്ടാക്കി ഇരിക്കக்கூടാது നീ പോടാ ഞാൻ പോടാ ഇരിക്കக்கூடாது അതുകൊണ്ട് ഞാൻ പ്രാർത്ഥിക്കുന്നുണ്ട് അവർക്ക് നല്ലതാവുന്ന കിടക്കണം ഞാൻ അടുത്ത പ്രാവശ്യം പറഞ്ഞിട്ടുള്ള പാട്ടിനോട് കൂടി വരണം അടുത്ത പ്രാവശ്യം വീട്ടിൽ വരത്തെ കൂട്ടിയിട്ട് പോവാ അത് രുക്മിണി കൃഷ്ണൻ ഇരിക്കുന്ന മാതിരി ഇരിക്കണം രുക്മിണി ദേവിയും ബാലകൃഷ്ണൻ ഇരിക്കുന്ന മാതിരി ഇരിക്കണം ഒരുപാട് ലക്ഷ്മിമാരും പറ്റില്ല मेरा बाइक आ गया है, पिकअप करने को जा रहे हैं। இல்லை உனக்கு தெரியுமா இடம் தெரியுமா? ஹலோ தெரியுமா உனக்கு? நான் சொல்றேன்டா இருடா உனக்கு தெரியுமா? ஃபோன் பண்றேன் உனக்கு இது मेरा बाइक आ गया, पिकअप करने जा रहे हैं इसमें ट्रिपल्स। भी नहीं आया होगा फिर। अच्छा क्या बोलना है आपको? फाइनली हियर इट इज। अब इसका अनरैपिंग होगा, उसके बाद हम इसको लेके जाएंगे। यस, दिस इज बाय फॉर द बेस्ट अनबॉक्सिंग एवर। वस्त्रहरण हो रहा है वस्त्रहरण। ओके ये रहा। अरे रे रे आपको गड़बड़ अरे यार चाबी ले so my mama is going right now. Shiri. Okay, bye. Now we're going to be riding this. थोड़े से प्रॉब्लम्स हैं, मैं घर पे आके एक्सप्लेन करता हूँ अबाउट द बाइक एंड एवरीथिंग। थोड़ा सा प्रॉब्लम्स है, I'll tell you. ओके सो माई बाइक इज़ हियर। हम लोग बाइक लेके घर पे आ चुके हैं। जस्ट अ फ्यू थिंग्स अबाउट द बाइक एंड द ट्रांसपोर्ट, द वे दे ट्रांसपोर्टेड द बाइक। इट्स अ डिस्क्लेमर, आई एम नॉट कंप्लेनिंग राइट नाउ, आई एम जस्ट लेटिंग यू गाइज नो कि मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा। आई राइट द नेम डाउन, प्रगति। ओके, तो यहाँ से मैंने बाइक को शिप करवाया, ओके, फ्रॉम मुंबई एंड टू केरला इन पालक्काड। ओके, तो पालक्काड मतलब यहाँ पे ये पर्टिकुलर ये एड्रेस में पहुंचाना था बाइक। सेकेंडली फुल टैंक करके रखा था बिकॉज आई वॉज टू राइड फ्रॉम मुंबई। मैंने फुल टैंक करके रखा था। द बाइक इज़ हियर, आधा लीटर पेट्रोल बाकी रहेगा उसमें, मतलब फुल टैंक से सीधा खाली हो गया। आई डोंट नो व्हाट हैपेंड, आई डोंट नो किसने कितना चलाया। वहाँ से मुंबई से जहाँ पे जो लोकेशन था वहाँ से लेके घाटकोपर तक ऑब्वियसली उसको चला के जाना पड़ा। आई थॉट दे वुड बी अ टेम्पो सर्विस, जो टेम्पो पे बाइक डाल के लेके जाएंगे, देन दे वुड बी ट्रांसपोर्टिंग इट टू अनदर ट्रक सो दैट इट कैन कम टू पालक्काड। मुझे लगा वैसा होगा, बट वहाँ से टेम्पो सर्विस नहीं हुआ, वहाँ से बंदा चला के घाटकोपर तक गया। दैट्स नॉट अ प्रॉब्लम, चला के गया, बट फुल टैंक था, खाली नहीं होना चाहिए था। 200 सीसी का बाइक है, बाइक अच्छा माइलेज देता है। सो आई डोंट नो व्हाट हैपेंड, कहाँ गया मेरा पेट्रोल। आई एम नॉट कंप्लेनिंग अबाउट दिस, आई एम नॉट गोइंग टू कॉल देम अप एंड येल एट देम कि ऐसा क्या हुआ वैसा क्या हुआ, जो भी था। दिस इज़ द फर्स्ट एंड द लास्ट एक्सपीरियंस आई एम गोइंग टू टेल यू। इसके बाद में मेरा बाइक कभी शिप वगैरह करने वाला हो नहीं। नॉट दैट कि बहुत बुरा हुआ बाइक के साथ, ऐसा कुछ नहीं, थोड़े बहुत डैमेजेस हुए, विच इज़ एक्सपेक्टेड, विच इज़ ऑब्वियस कि यू नो आगे वाले मडगार्ड में थोड़ा सा स्क्रैच आ गया, साइड में थोड़ा स्क्रैच आ गया। मेरा लाइट्स, मैंने जो एक्स्ट्रा लाइट्स भी उठाया था, आई डोंट नो उसको निकालने की ज़रूरत थी क्योंकि इट वॉज हैंगिंग डाउन देयर इन द बाइक। ओके, वो लटका हुआ था, ऐसा नहीं कि उसको रैप करके पैक करके रखा था, नहीं। द बाइक द वे दे ट्रांसपोर्टेड, वो लाइट लटका हुआ ही था।
सो दैट्स नॉट रिक्वायर्ड इज़ व्हाट आई फील. वो लाइट्स को निकाल के अलग से अगर वो लोग पैक करते इट वुड हैव बीन गुड, बट उसको निकालने की ज़रूरत नहीं थी. इट वॉज प्रॉपरली अटैच टू द बाइक. इट वॉज टेकिंग द स्पेस ऑफ द हैंडल बार डाउन नियर द टायर. सिंपल, उतना ही था. हॉर्न निकाला हुआ है, लाइट्स निकाला हुआ है, मिरर्स निकाला हुआ है, नकल गार्ड निकाला हुआ था. इट वॉज नॉट रिक्वायर्ड. इवन इफ इट वॉज रिक्वायर्ड, एटलीस्ट अगर यहाँ पे मैं, अगर आपको पता है कि वो सब कुछ तुम लोगों ने निकाला है और उसके बाद तुम लोगों ने पैकिंग किया है, उसके बाद उसको तुम लोग ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, तो एटलीस्ट यहाँ पे कुछ लोग रखो जो उसको अटैच करके देंगे. बिकॉज यहाँ पे आया गति पे यहाँ पे वो लोग ने बाइक शिप किया, गति वाले शॉप में आया और हम लोग गति में जाके अपना बाइक लेके वहाँ गए. उस बंदे को कुछ मालूम नहीं. फर्स्टली he did not ask for any proof कि मैं कौन हूँ. Okay, the only thing I told him was कि ये मेरा बाइक है. He was like sign on this paper. He did not ask for any proof क्योंकि technically वैसा पूछना चाहिए ना, कोई भी उठा के मेरा बाइक लेके जा सकता था. He just gave me a paper. I had to sign on that paper. I had to write my phone number. That's it. बाइक का चाबी उसको किधर है नहीं मालूम, बाकी सब कुछ पता नहीं. अनरैप करने के लिए भी कोई नहीं था. We only had to do it. और ये वीडियो लेने में बिजी था, इसके लिए मैं अनरैप कर रहा था पूरे बाइक को. सर्विस आई एम नॉट हैप्पी विद इट. ऑनेस्ट ओपिनियन, मुझे अच्छा नहीं लगा. बाइक शिप किया, थैंक यू सो मच फॉर दैट, बिग थम्स अप, बट आई एम नॉट हैप्पी विद द सर्विस. दैट्स ऑल आई गॉट टू से. ओके, मूविंग ऑन. सो मॉम और श्रीनाथ विल बी गोइंग इन एन ऑटो रिक्शा. मैं मेरा बाइक लेके जाऊँगा. मे बी वील स्टॉप फॉर द मैकेनिकल वर्क एंड एवरीथिंग, और एल्स वील गो एंड आई डोंट नो. हम लोग यहाँ से पहले निकलेंगे, उसके बाद ऑन द वे आई लेट यू नो गाइस. ओके, देखो कुछ बोलना. नथिंग, कुछ तो बोल. फाइनली बाइक आया, अभी सिर्फ राइड के लिए क्रेज. पता नहीं कि मेरे साथ कैसा होने वाला पीछे बाइक. जगह इतनी सी है पर मेरा थोड़ा एनफील्ड अलग बात है. थोड़ा एनफील्ड अलग है यार. कोजी रहता है सीट. ये छोटे छोटे राइड में पता चलेगा कि मेरा क्या हालत होने वाला है. थोड़ा छोटा होना चाहिए भाई. नहीं, मेरे में कुशनिंग है बराबर. वो कुशन नहीं है, तो ऐसा लग रहा है कि मैं टेबल टॉप में बैठूंगा. बट बाइक का जैसा भी कंडीशन है, ये सारी चीज़ें देखने के बाद द एक्साइटमेंट दैट वी हैव फॉर द राइड्स दैट्स कमिंग अप, दैट वी आर गोइंग टू गो, दैट एक्साइटमेंट इज़ ऑन 9th cloud. एनीवेज, कोई बात नहीं, छोटी मोटी प्रॉब्लम्स हो जाती है बाइक्स पे. वील गेट इट सॉर्टेड हियर इटसेल्फ. I'll not give you a confirmed number of how many rides we are going to do, but yes, there are at least 5 rides coming up in the next coming week. पता नहीं हम लोग कैसे मैनेज करेंगे, कहाँ से कैसे जाएंगे, ऑल दैट. हम लोग कल रात को बैठ के वही प्लान कर रहे थे. सो देयर आर राइड्स कमिंग अप. Stay tuned for all those videos then. Exploring Kerala. Oh my God, so nice. That's my mommy. Very bad of you. ఎందుకు? Bindu. Yeah. Bindu. We are here at Domino's. So we are here at Domino's. यहाँ पे बैठ के खा नहीं रहे. वी आर टेकिंग पार्सल एंड वी आर गोइंग बैक होम. हम नहाने वाले हैं. सो वी रीच्ड होम 5 minutes बिफोर, लाइक 5 मिनट पहले हम लोग घर पहुँचे. एंड हम लोग को नहाने का था, तो सोचा कुछ तूफानी करते, क्या करना है सोचा, तो कहाँ नहाएंगे. Okay, so we are about to jump. बचपन, श्रीनाथ बचपन याद आ गया. अच्छा खासा डीप है यार. This was awesome. Quack quack. Quack quack. Quack quack. Quack.
बोल कितना पुशअप्स मारना 1000 तू 2000 बोल मैं वो भी मारूंगा यहाँ पे That was amazing. Come. श्रीनाथ के पास भी फुग्गी है. Yeah, do you guys know who Fuggi is? विष्णु इज हियर टू क्लीन हिज बाइक वॉश करने के लिए आए और यहाँ से हम लोग पालक्काड जा रहे हैं सो दैट वी कैन गेट अ फ्यू थिंग्स डन ऑन माई बाइक. मेरे बाइक पे ये ट्रांसपोर्ट के टाइम पे जो सारी चीज़ें जो निकाली हुई थी और मैकेनिक को जो वापस देना है वापस फिट कराने के लिए वो करने के लिए हम लोग अभी जाने वाले थोड़ी देर में. इसका बाइक वॉश होते हम लोग निकलेंगे. श्रीनाथ को पिक करेंगे एंड देन विल गो. राइट नाउ वी आर KTM के बाकी सारा काम करने के लिए आए. The work is getting done. So we are right now at one of the best hotels in Kerala. We are here for dinner. बाकी का सारा काम हो गया है, बाइक का भी सारा काम हो गया है. Like you saw, थोड़ा वक्त लगा. एक शॉप के बाद दूसरा शॉप, दूसरे से तीसरा, तीसरे से चौथा, चार अलग अलग शॉप में जाने के बाद जो हमें काम करना था वो काम हुआ. But finally we got it done. So if you guys are wondering बाइक की इतनी सारी तैयारी क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने मुंबई में भी किया था लेकिन कुछ चीज़ें वहाँ पे मुझे मिली नहीं तो सोचा यहीं से खरीद लूँगा. आज मेरा बाइक आया है, इसके लिए टुमारो वी आर गोइंग फॉर अ राइड. एंड टुमारो इन द सेंस लाइक इट्स 8:30 राइट नाउ एंड by 2 AM tonight we will be leaving for मुन्नार. कल का प्लान फिक्स्ड है, डे आफ्टर टुमारो का प्लान फिक्स नहीं है. तो कल जब हम लोग मुन्नार पहुँचेंगे तो उसके बाद डे आफ्टर टुमारो का प्लान पता चलेगा. फ्रॉम श्रीनाथ्स प्लेस वहाँ से 5 से 6 घंटे का रास्ता है. उससे पहले खाना खाएंगे, उसके बाद घर जाएंगे. घर जाने के बाद बाइक वॉश करना है क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन के बाद थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया बाइक पे. सब जगह पे स्टिकी हो गया है तो जो टेप से उन्होंने बांध के रखा था वो सब क्लीन करना बाकी है. सब बाइक वॉश होगा. So yeah, that's it. Done with dinner. उसके बाद घर पे आके I did the bike wash. So it's 11:30 right now in the night and we have to leave by 2 or max 3 in the morning for Munnar. So yeah, that's it for today. Thank you for watching this video. I'll see you guys soon.